हेलो रोहन जी, कृपया करके फोन उठाइए। आपके चाहने वाले आपको दिल से याद किए हैं। मिस्टर रोहन, प्लीज पिक अप द कॉल। रोहन जी, आपका फोन का घंटी बज रहा है। कृपया करके आप जहां भी हैं अपना फोन उठा लीजिए। किसी को रोहन जी आपसे बहुत ही जरूरी बात करना है। प्लीज आपसे तहे दिल से रिक्वेस्ट है रोहन जी, जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए आप।